इंडिया के 3 ऐसे स्टेट जहां के लोग ट्रैक्टर को सबसे ज्यादा डेंजर मॉडिफाई करते हैं और लास्ट वाले स्टेट के लोग तो करोड़ों रुपए अपनी ट्रैक्टर की मॉडिफिकेशन पर ही फूंक देते हैं, तो उसे बिल्कुल भी मिस मत करना। तो भाई नंबर 3 पर आती है यूपी, जहां के दबंग किसान अपने ट्रैक्टर को काफी ज्यादा तगड़ा मॉडिफाई करते हैं। और वहीं नंबर 2 पर आता है एक ऐसा स्टेट जहाँ के किसानों के पास अंधा पैसा होता है, जिससे वो अपनी ट्रैक्टर्स को कुछ इस तरह के मॉडिफाई कर देते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ पंजाबियों का राज्य पंजाब के बारे में। अब लास्ट वाले को देखने से पहले अगर आप भी महादेव के सच्चे भक्त हो तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो अभी करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख देना मेरे भाइयों। अब गाइस फाइनली नंबर 1 पर आता है हरियाणा, और भाई यहाँ के जैसा मॉडिफिकेशन ट्रैक्टरों पे आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। और हमारे निशु भाई भी हरियाणा से थे, जिनकी ये दोनों भयंकर मॉडिफाइड ट्रैक्टर्स के बारे में आपको तो पता ही होगा।